अभी भाई हम लोग एसी का आउटडोर वैक्यूम कर रहे हैं जो कि लीकेज था। और पता है इतना गर्मी है भाई कि दम छोड़ के काम करना पड़ रहा है। और हमारे यहाँ पे करीबन 120 एसी लगे हैं और इन सब का आउटडोर आपको दिखा रहा हूँ। ये देखो इधर लगे आउटडोर, ये हमारे उस्ताद वगैरह हैं 2-3। ये देखो कितने बड़े बड़े आउटडोर लगे हैं। ये देखो इतने बड़े आउटडोर लगे, इधर भी लगे हैं उधर भी लगे हैं, सारे लगे हैं यहाँ पर आउटडोर। और गर्मी में काम करना पड़ रहा है भाई, इतने गर्मी में गमछे डाल के। बहुत गर्मी है। और अभी हम लोग नोएडा में हैं, सेक्टर 62।